हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जिंगल बेल्स। छोटे बच्चों को सर्दी में जुकाम और खांसी होना आम बात है और ज़्यादातर पेरेंट्स इस बात को जानते हैं, इसलिए वो पूरी कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को ठंड के प्रभाव से दूर रखें। लेकिन फिर भी कभी कभी सर्द हवाएं बच्चों को परेशान कर देती हैं। ऐसे में पेरेंट्स का परेशान होना बिल्कुल नेचुरल है। छोटे बच्चे की सेहत को लेकर आप फिक्रमंद हो सकते हैं। आपका बच्चा अगर 3 महीने से कम उम्र का है तो उसको ठंड के लक्षण नज़र आते ही डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। लेकिन अगर उसकी उम्र 3 महीने से ज़्यादा है तो आप उसका घर पर ही घरेलू नुस्खों से इलाज कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव और इजी रेमेडीज़ बता रही हूँ, जिससे आप बच्चों का खांसी और ज़ुकाम मिनटों में दूर कर सकते हैं और घर पर ही उनको बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको कुछ घरेलू तरीके बता देती हूँ जिससे आप बच्चों की खांसी जुकाम को बहुत ही जल्दी दूर कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है कि जब भी बच्चे की नाक बंद हो तो बच्चे की नाक पर आप पेट्रोलियम जेली से मसाज करें। बच्चे की नाक पर पेट्रोलियम जेली की मोटी सी लेयर लगा दें और इससे उसको काफ़ी सुकून मिलेगा, काफ़ी आराम मिलेगा, उसको सांस लेने में आसानी होगी। बच्चे की नाक पर जहाँ पर ज़्यादा लाल और सूजन हुई है वहाँ पर जेली की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा लगाएं और पूरे नाक पर अच्छे तरीके से जेली से मसाज करें। उसके बाद एक लेयर लगाकर उसको छोड़ दें और बच्चे को थोड़ी देर तक गर्माहट दें। इससे बहुत ही जल्दी उसकी नाक खुल जाएगी और उसको सांस लेने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, मार्केट में ह्यूमिडिफायर मिलता है या फिर किसी मेडिकल शॉप पर ही आपको इजीली मिल जाएगा। ये आपके कमरे से जो भी नमी होती है उसको बाहर निकाल देता है, जिससे बच्चे की नाक की जो स्वेलिंग है, सूजन है, वो कम हो जाती है और उसके शरीर की जकड़न खुल जाती है और वो पहले से बेहतर महसूस करने लगता है। इसके साथ ही उसको नींद भी अच्छी आती है। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है बच्चे की बंद नाक को खोलने का और सर्दी ज़ुकाम से उसको राहत देने का। सर्दी ज़ुकाम से राहत देने के लिए आप बच्चे को स्टीम भी दे सकते हैं। बच्चे को इससे बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। बच्चे को बाथरूम में ले जाएं और दरवाज़ा बंद करके रखें और गर्म पानी ऑन कर दें। 15 मिनट तक अपने बच्चे के साथ उस बाथरूम में रहें। इस बात का ध्यान रखें कि आपका बच्चा पानी से दूर रहे। आपको अपने बच्चे को केवल स्टीम देनी है, इससे बच्चे का शरीर खुलेगा और उसको आराम मिलेगा। उसकी बंद नाक भी खुल जाएगी और उसके फेफड़ों में जमी बलगम भी आसानी से निकल जाएगी। सर्दी खांसी होने पर बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करने दें। इस बात का ध्यान रखें कि आपके बच्चे को पूरा आराम मिले। इन्फेक्शन से लड़ने के लिए काफ़ी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। जितना आपका बच्चा आराम करेगा उतनी ही जल्दी वो ठीक होगा। अपने बच्चे को स्ट्रेस से दूर रखें, उसके साथ आरामदायक खेल खेलें, ना कि बहुत ही एक्टिव और थकाने वाला खेल खेलें। फ्रेंड्स, अगर आपका बच्चा 3 महीने से ज़्यादा उम्र का है तो आप विक्स वेपोरब का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बच्चों के लिए बहुत ही सेफ होती है। वेपोरब से बच्चे की नाक, छाती, गले और कमर पर अच्छे तरीके से मालिश करें और बच्चे को कवर करके रखें। इससे बच्चों को सुकून मिलेगा और थोड़ा सा ठंडक का भी एहसास होगा और उनको सांस लेने में आसानी होगी। कोशिश ये करें कि बच्चे को बुखार ना हो। अपने डॉक्टर से पूछकर उसके लिए कुछ आप मेडिसिन भी ले सकते हैं। अगर बच्चे को बुखार है तो तुरंत उसे डॉक्टर को दिखाएं। डॉक्टर की सलाह के बिना उसको बाहर की कोई भी दवाई ना दें। कोई भी ऐसी दवा बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और ख़ास करके 2 साल से कम उम्र के बच्चे को कोई भी सर्दी ज़ुकाम वाली मार्केट में मिलने वाली दवा बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल भी नहीं देनी चाहिए। इससे बच्चे को आराम तो मिल जाता है लेकिन इसके कई साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। बच्चे के हार्ट पर भी इसका बुरा असर पड़ सकता है। तो इन दवाओं से बच्चे को दूर ही रखें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। सर्दी खांसी में जल्दी राहत देने के लिए बच्चे को जितना ज़्यादा हो सके लिक्विड पिलाएं। आप उसको सूप दे सकते हैं, दाल का पानी दे सकते हैं, ORS दे सकते हैं,
जितना ज़्यादा बच्चा लिक्विड लेगा उतनी जल्दी उसका ज़ुकाम और सर्दी ठीक होगा। इससे उनका जो नोज़ में कंजेशन है वो भी ठीक होगा। 6 महीने से ज़्यादा उम्र के बच्चों को आप सादा पानी और जूस दे सकते हैं, और 6 महीने से कम उम्र के बच्चे के लिए माँ का दूध भी बहुत ही बेस्ट रहता है। इससे भी उनके अंदर बिल्कुल भी डिहाइड्रेशन नहीं होता और पानी की कमी नहीं होती है। इसके अलावा आप बच्चे को हर्बल टी दे सकते हैं, चिकन सूप दे सकते हैं, या फिर उसको सेब का रस गर्म करके भी पिला सकते हैं। गरम और तरल पदार्थ गले में खराश और सूजन से राहत देते हैं। इसके अलावा कंजेशन, दर्द और थकान को भी ये बहुत ही जल्दी दूर करते हैं। खास करके फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों को लोग शहद चटा देते हैं सर्दी में। जब तक बच्चा 1 साल से ज़्यादा उम्र का ना हो उसको शहद ना खिलाएं, क्योंकि शहद की तासीर गर्म होती है और खांसी और ठंड के लिए ये एक अचूक घरेलू उपाय माना जाता है। लेकिन वो बच्चे जिनकी उम्र 1 वर्ष से कम होती है उनको शहद खिलाने से उनमें इन्फेंट बॉटुलिज्म नाम की बीमारी हो सकती है। इसलिए 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद बिल्कुल ना खिलाएं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी रेमेडीज़ हैं जिसको अपनाकर आप अपने छोटे बच्चे को ठंड से बचा सकते हैं। इससे बच्चे बेहतर महसूस करते हैं और एक्टिव रहते हैं। इसके बाद भी अगर बच्चे की सेहत में सुधार ना हो तो 2-4 दिनों में ही आपको डॉक्टर की हेल्प लेनी चाहिए। आई होप आपको आज की मेरी ये टिप्स ज़रूर अच्छी लगी होंगी और आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे कि और भी लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। मैं आज से फिर से न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।